नमस्कार, आप देख रहे हैं सबसे तेज न्यूज। खबर यूपी के वाराणसी से है, जहां पिछले 24 घंटे से लगातार बारिश हो रही है। जनजीवन अस्त व्यस्त हो रहा है और इसी बीच अभी भी वहां बारिश हो रही है। पूर्वांचल का एम्स कहा जाने वाला बीएचयू भी पोखरे में तब्दील हो गया है। बीएचयू परिसर में भारी जल जमाव हो गया है, जिसके कारण रोगी और परिजनों को कमर तक पानी में डूबकर इलाज कराने जाना पड़ रहा है। ट्रामा सेंटर के पास सामने घाट वाले रोड पर भी पानी जमा होने के कारण काफी दिक्कतों का लोगों को सामना करना पड़ रहा है। वहीं ट्रामा सेंटर के सामने वाली कॉलोनियों में भी पानी घुस गया है। आपको बता दें, वाराणसी से पिछले 24 घंटों से लगातार बारिश हो रही है और बारिश के कारण निचले इलाकों में पानी भर गया है। डीएम ने इस बीच 2 दिनों के स्कूल बंद करने का आदेश दिया है। काशी के कई मोहल्ले बारिश में के पानी में डूबे हुए हैं। वहीं गंगा भी उफान पर है। आप देख रहे हैं वाराणसी से धर्मेंद्र पांडे की रिपोर्ट। संवारे अपना भविष्य इंदु प्रकाश फार्मेसी के साथ। डी फार्मा और बी फार्मा करके इंदु प्रकाश फार्मेसी एट हल्दरपुर मऊ और साई कॉलेज ऑफ फार्मेसी से एलोपैथिक में डी फार्मा करें। विजिट साई कॉलेज ऑफ फार्मेसी सिकटिया, रोज गार्डन के सामने, मऊ। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाएं।